नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है चैनल टिप्स एंड सोल्यूशन में। और दोस्तों, इस प्रिंटर में एक और नया प्रॉब्लम आया है और उसका प्रॉब्लम क्या हो सकता है यही हम देखेंगे। तो चलिए चालू करके देख लेते हैं पहले मशीन कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो चालू कर रहा हूँ यहाँ से। देखिए, तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये वाली गियर तो चल रहा है लेकिन जो नीचे वाला है वो नहीं चल पाता। तो चलिए एक बार और बंद करके चालू करते हैं तो देखते हैं। और इसको चालू कर रहा हूँ मैं। ये देखिए अब ये वाली गियर तो चलता है लेकिन जो पीछे उसके और पीछे में जो गियर है वो नहीं चल पा रहा है। तो इसका प्रॉब्लम क्या हो सकता है? तो दोस्तों, इसका प्रॉब्लम ये हो सकता है कि अंदर में कुछ ना कुछ फंसा हुआ है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसको हम खोल के देख लेते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है या कुछ कहाँ पे फंसा हुआ है। इसका जो है, तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे तो एक कॉइन फंसा हुआ है यहाँ पे जैसे मैं लाइट में दिखाने की कोशिश करूँगा। ये तो दिख नहीं रहा है तो आप लोगों को दिखा देता हूँ मैं। देखिए, यहाँ पे एक सिक्का फंसा हुआ है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो दोस्तों, अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम आता है तो उस कंडीशन में आप इसको खोल के ज़रूर देखें, कहीं ना कहीं कुछ फंसा हुआ ज़रूर है। अदरवाइज़ इतना जाम नहीं होता प्रिंटर। तो हम इसको निकालने की कोशिश करेंगे। तो चलिए निकाल लेते हैं और दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, यहाँ पे कॉइन फंसा हुआ है। तो चलिए निकालते हैं इसको। निकलेगा कैसे? तो इसके लिए हम स्क्रू ड्राइवर निकाल लेते हैं। अब इसको निकालेंगे। ये अंदर आ गया। अब यहाँ जाके ये फंस गया फिर। तो चलिए, ये तो निकालना ही पड़ेगा हमें। निकालते हैं कुछ भी करके। ये देखिए, ये जो है इसमें फंसा था, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा था। अब देखते हैं कॉटेज लगा के कि अब ये सही होता है कि नहीं। इसका केबल लगा लेते हैं पीछे से। ये देखिए, हमारा मशीन जो है अब चालू हो गया। तो इस तरह से दोस्तों, आप जो अपने प्रॉब्लम है उसको आप खुद सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। इतना है कि आपको ट्राई करना पड़ेगा कि मशीन के अंदर कुछ घुसा है कि नहीं, उसको आपको चेक करना पड़ेगा। अदरवाइज ऐसा जब भी प्रॉब्लम आता है तो उस कंडीशन में आप सोच लीजिए कि इसमें कुछ ना कुछ फंसा हुआ है, तभी ऐसा प्रॉब्लम आएगा। अदरवाइज इतना जाम नहीं होता। क्या कुछ फंस जाता है तभी ये जाम होता है। तो आज की वीडियो में बस इतने दोस्तों। मिलते हैं कुछ और नए वीडियो के साथ में, कुछ और नए जानकारी के साथ में। तब तक विदा दीजिए। जय हिंद, जय भारत।